आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे फ्रिज की वायरिंग। फ्रिज से संबंधित पूरी कंप्लीट वायरिंग सीखेंगे और फ्रिज का कौन सा पार्ट कहाँ पे लगा होता है और थर्मोस्टेट, डोर स्विच, बल्ब, कंप्रेसर, ओएलपी और ये ओपन टाइप रिले। ये जो हम अभी वायरिंग करने जा रही है ओपन टाइप रिले के साथ फ्रिज की वायरिंग है। अगर आपकी फ्रिज में ओपन टाइप का रिले लगा हुआ है तो आप ये वायरिंग बड़े ही आसान तरीके से देख करके और अपने घर की फ्रिज की वायरिंग कर सकते हैं। अगर ओपन टाइप रिले नहीं भी लगा है तो कोई भी रिले अगर लगा है तो भी आप वायरिंग कर सकते हैं। केवल परिवर्तन कंप्रेसर के पास रिले में होगा, बाकी जो वायरिंग है थर्मोस्टेट है, डोर स्विच है, बल्ब है, इन सब की वायरिंग सिंपल रहेगी, यानी सब में बराबर तरीके से होता है। तो ये सब पूरी कंप्लीट वायरिंग भी सीखेंगे और कौन सा पार्ट कहाँ पे लगा होता है उसके बारे में भी जानेंगे। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल MI टेक्निकल में। चैनल पे अगर आप नए हैं और टेक्निकलॉजी से वीडियो संबंधित देखना चाहते हैं तो चैनल पे रेड कलर का नीचे एक बटन है, उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने में आपका कुछ भी नहीं जाता है। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी वायरिंग पार्टों के बारे में बता देते हैं कि कौन सा पार्ट कहाँ पे लगा होता है और क्या कार्य करता है। उसके बाद हम लोग कनेक्शन समझेंगे और कनेक्शन किस प्रकार से करते हैं, या फिर ये कनेक्शन वहाँ पे कैसे कर सकते हैं, या अगर एकाक ही तार टूट गया तो उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं, उन सब के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले देखिए, ये एक पार्ट होता है जिसका नाम है थर्मोस्टेट। जैसा कि हमने नाम यहाँ पे लिखा है थर्मोस्टेट। ये जब हम फ्रिज का दरवाजा खोलते हैं ना तो सबसे ऊपर ठंडा करने वाला जो भाग होता है उसी के नीचे लगा होता है। इसमें एक स्विच होती है ऐसे गोल में घुमाने के, इसको हम कम तेज कर सकते हैं। इस पर लिखा होता है कि यहाँ पे मिनिमम, मैक्सिमम या 4-5, यानी ये टेम्परेचर को सेट किया जाता है कि फ्रिज को हम कितना अधिक ठंडा करवाना चाहते हैं। देखिए, कुछ लोग सोचते हैं कि स्विच को हम कम तेज जब करते हैं तो कंप्रेसर तेज स्पीड से चलता होगा, कम स्पीड से चलता होगा, जबकि ऐसा नहीं है। ये कूलिंग को कट करने का टेम्परेचर होता है कि यानी आप कितनी देर में कट करवाना चाहते हैं। कंप्रेसर का जो स्पीड होता है वो सामान्य होता है, वो नॉर्मल होता है। लेकिन जब फ्रिज चल रही होती है तो ये जो जब एवापोरेटर ठंडा करेगा तो ज़्यादा अगर ठंडा हो जाएगा, जितना पे आप सेट किए रहेंगे थर्मोस्टेट को, अगर एवापोरेटर उससे अधिक ठंडा हुआ तो एवापोरेटर ठंडा होगा तो थर्मोस्टेट की पूंछ एक होती है कैपिलरी ट्यूब के बराबर होती है। ये पूंछ एवापोरेटर में टच होती है। अगर आप अपने फ्रिज में देखना चाहेंगे तो नीचे की साइड में देख सकते हैं, एवापोरेटर के नीचे ऐसे टच होती है यहाँ पे अधिकतम। तो एवापोरेटर में पूंछ टच होने के कारण एवापोरेटर की ये थर्मोस्टेट की पूंछ भी ठंडी होगी और इसकी वजह से इसके अंदर एक गैस होती है जिसका नाम होता है SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड। वो गैस ठंडी होती है और गैस की वजह से थर्मोस्टेट के अंदर एक पत्ती लगी होती है जिसका नाम होता है बेलोज व डायफ्राम, यानी बेलोज व डायफ्राम नाम की पत्ती लगी होती है जो कूलिंग को कंट्रोल करने का कार्य करती है। और जब कूलिंग को कंट्रोल करती है तो पूरा कंप्रेसर ही सिस्टम बंद हो जाता है। और कंप्रेसर कैसे बंद होता है अभी हम इसकी वायरिंग में समझेंगे। इसके अलावा दूसरा पार्ट हमारा एक होता है डोर स्विच, जो कि थर्मोस्टेट, डोर स्विच और बल्ब, ये तीनों के तीनों पार्ट जो है ना एक ही जगह लगे होते हैं, एवापोरेटर के नीचे एक बॉक्स में लगे होते हैं। तो थर्मोस्टेट, डोर स्विच और बल्ब। डोर स्विच का कार्य ये होता है कि फ्रिज का दरवाजा जैसे हम खोलते हैं उसके अंदर का बल्ब जल जाता है और दरवाजा बंद करते ही बल्ब बंद हो जाता है। यानी जब दरवाजा को खोलेंगे तो बल्ब ऑन हो जाएगा और दरवाजा को बंद करेंगे तो बल्ब भी ऑफ हो जाएगा। तो ये भी कनेक्शन हम इसी का करेंगे। इसके अलावा ये हमारा कंप्रेसर, OLP और ये ओपन टाइप रिले, ये जो इलेक्ट्रिक पार्ट है ये सब हमारे फ्रिज में सबसे पीछे, सबसे नीचे के साइड में लगे होते हैं, सबसे अलग लगे होते हैं। यानी ये तीन चीज तो फ्रिज के आगे दरवाजे के अंदर लगे होते हैं, लेकिन ये फ्रिज के पीछे लगे होते हैं, इसमें कनेक्शन किया जाता है। इन सबसे मिला करके साथ में कनेक्शन किया जाता है। तो इसकी वायरिंग हम सीधे समझते हैं। OLP को समझ लेते हैं। ये OLP है, इसका नाम OLP का कार्य होता है हीटिंग को कंट्रोल करना। यानी अगर फ्रिज चलते चलते आवश्यकता से अधिक उसका कंप्रेसर मोटर गर्म होता है तो ये ऑटोमेटिक तरीके से सप्लाई को कट कर देगी। और एक पार्ट हमारा है रिले। ये हमारा ओपन टाइप रिले है जिसमें दो छिद्र बने होते हैं, जो इसका कार्य होता है कंप्रेसर मोटर को रनिंग से स्टार्टिंग में शार्ट मार के स्टार्ट करना। इसके अंदर प्लंजर नाम की पत्ती लगी होती है। तो इसको समझते हैं यहाँ पे वायरिंग सबसे सिंपल है। देखिए, सबसे पहले हम इसमें न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। कोई भी वायरिंग करना चाहिए ना तो सबसे पहले हमें न्यूट्रल के साथ शुरू करना चाहिए। ये न्यूट्रल का तार है तो सबसे पहले हमें क्या करना है, न्यूट्रल के वायर को थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ देंगे। न्यूट्रल के वायर को थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ देंगे। न्यूट्रल के वायर को थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ देंगे।
न्यूट्रल के वायर को थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ देंगे। अब जिस पॉइंट में जोड़ेंगे उसी पॉइंट से एक तार लेके आना है डोर स्विच को। हमने न्यूट्रल को सबसे पहले थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में जोड़ा, जिस पॉइंट में जोड़ा वहीं से तार आता है डोर स्विच को। थर्मोस्टेट, डोर स्विच और बल्ब एक ही जगह होता है, तो डोर स्विच को, और डोर स्विच का जो अगला पॉइंट है, डोर स्विच का जो अगला पॉइंट है उसको हम जोड़ते हैं बल्ब में, और जो बल्ब का अगला पॉइंट है उसको हम जोड़ देते हैं फेस में। तो बल्ब का जो अगला पॉइंट है इसको हम लेके आते हैं और इसको हम जोड़ते हैं फेस में। तो सबसे पहले हमने क्या किया यहाँ पे कि न्यूट्रल के वायर को, यानी ये जो न्यूट्रल का तार है इसको थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में जोड़ा, जिस पॉइंट में जोड़ा वहीं से डोर स्विच को दिया, डोर स्विच का अगला पॉइंट बल्ब को दिया, और बल्ब का अगला पॉइंट जो है वो ला करके फेस में दिया। देखिए डिफरेंस क्या है। इस अवस्था में जैसी वायरिंग हो चुकी है, इस अवस्था में अगर फ्रिज का दरवाजा हम खोलते हैं ना तो बल्ब जलेगा, और दरवाजा बंद करते हैं तो बल्ब बंद होगा। लेकिन अभी तो कंप्रेसर के साथ कनेक्शन नहीं किया गया है, इसलिए कंप्रेसर मोटर नहीं चलेगा, कंप्रेसर मोटर अभी नहीं चलेगा। तो सबसे पहले इसमें करना क्या, देखिए समझते हैं कि ये जो बल्ब जलेगा कैसे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो न्यूट्रल का वायर है यहाँ से गया हुआ है, न्यूट्रल की सप्लाई गई है थर्मोस्टेट में, और थर्मोस्टेट से कोई मतलब ही नहीं रहा कि डायरेक्ट आ गई है यहाँ पे। तो ऐसा भी समझ सकते हैं कि न्यूट्रल डायरेक्ट डोर स्विच में गया है, और डोर स्विच का ही अगला पॉइंट बल्ब में गया है। यानी अगर स्विच लाइट को सप्लाई को आउट करेगी तो ये बल्ब तक लाइट आएगी न्यूट्रल वाली, जबकि फेस वाली तो इधर डायरेक्ट दे दिया गया है। यानी फेस बल्ब में डायरेक्ट पहुंचेगा, और जो न्यूट्रल है वो डोर स्विच के ऑन होने पर ही पहुंचेगी। तो जो डोर स्विच होती है वो ऑन कैसे होती है, जब हम इसको प्रेस करते हैं, जब हम इसको दबाते हैं ना तो ये ऑफ हो जाती है, जब हम इसको छोड़ते हैं तो ये ऑन हो जाती है। तो अन्य स्विचों से थोड़ा सा ये अलग होती है, इसलिए ऐसा कार्य करती है। तो ये जब इसको हम दबाएंगे तो ये ऑफ होगी, और इसको छोड़ेंगे तो ये ऑन होगी। तो नॉर्मल वायरिंग, न्यूट्रल को वायर को डायरेक्ट थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में, और दूसरे उसी पॉइंट से डोर स्विच को, डोर स्विच का अगला बल्ब को, और बल्ब का अगला फेस को। जब हमारी इतनी वायरिंग कंप्लीट हो जाए अब उसके बाद क्या करेंगे कि अब हमें फेस की वायरिंग करनी है। अभी ये जो अभी चलती है, हम ये थर्मोस्टेट का भी दूसरा पॉइंट बाकी है, इसको हमें वायरिंग करनी है। इसके लिए देखिए एक पार्ट इसमें हमने अभी नहीं बनाया हुआ था कि इसमें OLP, जिसका नाम होता है OLP, यानी इसका नाम होता है OLP। OLP का पूरा नाम होता है ओवरलोड प्रोटेक्टर, इसका पूरा नाम है ओवरलोड प्रोटेक्टर। यहाँ से हमारे अब लेके आएंगे वायरिंग में। अब हमारा ये जो थर्मोस्टेट का एक पॉइंट बचा हुआ है, कनेक्शन ये करना है कि ये जो थर्मोस्टेट का है एक पॉइंट है, इसमें देखिए न्यूट्रल की सप्लाई है, और एक पॉइंट को यहाँ से हम आउट करवा के लेके आएंगे OLP में। यानी OLP के एक पॉइंट में देंगे। देखिए OLP में दो पॉइंट होता है तार जोड़ने के लिए, एक पॉइंट थोड़ा सा बड़ा होता है, एक पॉइंट छोटा होता है। छोटे में से वैसे तार निकला होता है जिसमें थिम्बल भी लगा होता है खोसने के लिए, तो जो बड़ा होता है उसमें इन करवाना है, और छोटे वाले से आउट करवा के ले आकर के कंप्रेसर के कॉमन वाले में जोड़ देना है। जिससे क्या होगा कि जब थर्मोस्टेट ऑन रहेगा, सप्लाई को आउट करेगा, तो थर्मोस्टेट से लाइट आउट होकर के OLP तक आएगी, और जब OLP भी अगर उसे आउट करेगी तो कंप्रेसर के कॉमन तक पहुंचेगा। यानी अगर थर्मोस्टेट कूलिंग की वजह से सप्लाई को कट कर देता है तो लाइट OLP तक ही नहीं आएगी, तो कंप्रेसर में नहीं जाएगी, इसलिए कंप्रेसर नहीं चलेगा। और अगर OLP, अगर थर्मोस्टेट लाइट को आने दे रहा है, यानी कूलिंग ज़्यादा नहीं है, लेकिन कंप्रेसर अगर गर्म हो गया तो OLP लाइट को आगे नहीं जाने देगी, फिर भी कंप्रेसर बंद हो जाएगा। यानी अगर अपनी फ्रिज को 24 घंटे लगातार चला सकते हैं, यानी इसको देखभाल करने की जरूरत नहीं है कि अगर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, या कंप्रेसर ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो जल सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपके सिस्टम लगा हुआ है, OLP लगी है, थर्मोस्टेट लगा है, तो दोनों टेम्परेचर बराबर सामान्य रहेंगे। अधिक होने पर ऑटोमेटिक सप्लाई कट जाएगी। तो न्यूट्रल डायरेक्ट थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में, जिस पॉइंट में दिए उसी पॉइंट से डोर स्विच, डोर स्विच का अगला बल्ब, बल्ब का अगला फेस, और थर्मोस्टेट से आउट करवा करके हमने OLP में दिया, OLP का अगला पॉइंट कंप्रेसर के कॉमन में। इस प्रकार से यहाँ तक सप्लाई हुई हमारी। अब बचा है देखिए रनिंग और स्टार्टिंग की बात। ये जो फेस की सप्लाई है, ये जो हमारा फेस का पॉइंट है, इस तार को लेके आना है और ओपन टाइप रिले के पोल पॉइंट में जोड़ना है। पोल पॉइंट का मतलब समझते हैं ना, जिसमें सप्लाई देने के लिए जो पॉइंट बना होता है उसे पोल पॉइंट कहते हैं। तो फेस की सप्लाई को लेके और ओपन टाइप रिले के पोल पॉइंट में देना है। और इस प्रकार से एक पॉइंट स्टार्टिंग एक रनिंग है, और ये रिले तो आसानी तरीके से इसमें जब खोस दिया जाता है तो अपने आप ये चलता है। तो रनिंग और स्टार्टिंग इस तरह सप्लाई मिल जाती है। और ओपन टाइप रिले में प्लंजर नाम की पत्ती लगी होती है, जो ऑटोमेटिक तरीके से मोटर को स्टार्ट मार के स्टार्ट कर देता है। तो एक बार फिर से पूरा समझ लेते हैं कि न्यूट्रल डायरेक्ट थर्मोस्टेट के किसी एक पॉइंट में, जिस पॉइंट में उसी पॉइंट से डोर स्विच को, डोर स्विच का अगला बल्ब को, बल्ब का अगला फेस को, और फेस यहाँ से पोल पॉइंट में है,
और थर्मोस्टेट का बचा हुआ OLP में, OLP से कॉमन में। इस प्रकार से अपने फ्रिज की वायरिंग कंप्लीट आसानी से कर सकते हैं और अपने एक एक वायरों को चेक भी कर सकते हैं। अगली वीडियो में हम आपको 3 वायरों की चेकिंग बताएंगे कि जो फ्रिज के पीछे आते हैं वो सिर्फ 3 वायर आते हैं, ये थर्मोस्टेट, डोर स्विच, OLP को, बल्ब को छोड़ करके, मतलब ये तीनों पार्ट तो आगे लगे होते हैं लेकिन ये सब पार्ट पीछे लगे होते हैं। तो फ्रिज के पीछे 3 वायर आते हैं, उसको कैसे चेक कर सकते हैं कि कौन सा वायर कहाँ से आया है, उन्हीं सब के बारे में जानेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।